Hello students, welcome back to the Magnetic Study channel, which provides you the right kind of material for the JKSB class 4th posters. These videos will also be beneficial for the aspirants who are preparing for the JK Bank BA, JK Bank PO and JKSB Panchayat Account Assistant. In short, this video will be beneficial for all those aspirants who are preparing for any type of competitive exam, which will include the concept of percentage. In the description, there is the links available for the lecture, for all the lectures, and especially for the part A and part B of the basic mathematics. If you have missed them, then go through the link and watch the part A and part B here. This is lecture 3, part C. Part C of the lecture 3rd, in which we will discuss some tricks which will help you for solving the question based on the concept percentage within few seconds. Here I have divided these tricks into 4 parts, clearly mentioned as trick 1, trick 2, trick 3 and trick 4. These will be very helpful. Watch the video up to the end. Let us go to the first one. In all the questions which will be based on the concept of percentage, you will have to find just like this, A percent of B. This is the general concept and it will be clear through the examples. For example, first thing which you have to remember here, aapko kya karna hai? You have to count the number of zeros. Aapko count karne hai, count number of zeros present in A and B. Chahe A mein P zero present hai, chahe B mein zero present hai, aapko count karne hai, and which we will deal number of zeros, which we will especially deal that number of zeros should be equal to 2 at most. Zyada se zyada jo zeros honge, wo 2 pe hone chahiye. Wo 2 hone chahiye. Chahe wo A mein present hai, chahe wo B mein present hai. Iske baad ye rule ya trick kya kehti hai? Ye rule ya trick kehti hai ki drop the zeros. Drop the zeros. जीरो को छोड़िए, आपको जीरो को छोड़ना, एंड मल्टीपल डायरेक्टली ए एंड बी. उसके बाद क्या कीजिए, ए और बी को डायरेक्टली मल्टीपल कीजिए, यू विल गेट द रिक्वायर्ड आंसर. आपको जो हमने इनिशियली कहा था, जिस इनिशियली कॉन्सेप्ट में हमने कहा था, जब हम लिखते थे, फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास क्वेश्चन होता था इस तरीके से, आपको कैलकुलेट करना होता 20% ऑफ 40. अगर बेसिक कॉन्सेप्ट पे हम जाएं तो उस बेसिक कॉन्सेप्ट में हम क्या कह देते हैं, 20% ऑफ 40 कैसे होता है, आप लोगों ने पढ़ा ना, 20% पर 100, 20 डिवाइड बाय 100 ऑफ का मतलब इनटू जो मैंने डिस्कस किया है लेक्चर बी में भी और लेक्चर ए में भी, इसका पूरा डिटेल है. ये इसका जो है, दिस इज कंसेप्चुअल मेथड, ये कंसेप्चुअल मेथड है. फिर कैंसिलेशन करना वगैरह, वो ये थोड़ा लेंथी हो जाता है. कंसेप्ट के लिए जरूरी है, हमें डिस्कस जरूरी करना था इस मेथड को, लेकिन आज हमें डिस्कस करना है हाउ वी कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन विद इन फ्यू सेकंड्स. This is 20% of 40. अगर आप इसके हिसाब से देखोगे, what is A? A is equal to 20%, सिंबल को छोड़िए क्योंकि परसेंट सिंबल इसमें भी प्रेजेंट है. What is B? B is equal to 40. Count the number of zeros. कितने जीरो? इसमें एक जीरो है, इसमें दो जीरो है, ज्यादा से ज्यादा होने चाहिए जीरो. कितने? दो. उन्हीं को आप ड्रॉप कर सकते. अगर तीन जीरो है, तीन में से आप दो ही ड्रॉप कर दो, यानी कि ये जीरो भी कट हो जाएगा, ये जीरो भी कट. आप उसको ड्रॉप कर दीजिए. मैं ट्रिक को समझाने की कोशिश करूंगा. दिस इज डायरेक्टली इक्वल टू 2 × 4 विच इज इक्वल टू 8. दैट मीन्स की 20% ऑफ 40 इज इक्वल टू 8. आई होप यू अंडरस्टैंड इट. द ट्रिक वन से इज दैट, जब भी आपको कोई कैलकुलेशन करनी है परसेंटेज के मुताबिक, आपको लिखा होगा फॉर एग्जाम्पल 20% ऑफ 40, आप काउंट कीजिए नंबर ऑफ जीरोज एट मैक्सिमम, एट मोस्ट आप दो जीरोज को ड्रॉप कर सकते हो इजिली. आपने 20 देखा, आपने 40 देखा, 20 का एक जीरो ड्रॉप करिए, 40 का एक जीरो ड्रॉप करिए, आपके पास सीधा रिजल्ट जो आएगा वो इन दोनों को मल्टीपल कीजिए, आपका परसेंटेज में आता है दिस इज इक्वल टू 8. चलिए एग्जाम्पल सेकंड की बात करते हैं. अब मोर अंडरस्टैंड होगा. आपको कैलकुलेट करना है 100% ऑफ 23. देखिए ए कितना है, ए 100 है. अगर मैं यहाँ पे मेंशन करूंगा ए इज इक्वल टू 100, अगर मैं मेंशन करूंगा बी इज इक्वल टू 23, बी में कोई जीरो नहीं है, लेकिन ए में कितने जीरो है, ए में कितने जीरो है, ए में दो जीरो है, उन दोनों जीरो को आप ड्रॉप कीजिए, तो ये किसके बराबर जाएगा, यहाँ पे खाली 1 बचेगा. ड्रॉप किया ना हमने, परसेंटेज सिंबल को भी ड्रॉप करना है, ऑफ की जगह इनटू, इसमें कुछ ड्रॉप नहीं होगा, 23 इज इक्वल टू 23. ठीक है,
सिंपल और फ्यू सेकंड्स में आप देखिए इसमें 5 सेकंड से ज्यादा टाइम नहीं लगता। एग्जाम्पल थर्ड, एग्जाम्पल थर्ड में हम क्या करेंगे, एग्जाम्पल थर्ड में सपोज आपको दिया होगा 5% ऑफ 100, इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे हम देखिए, ए में कोई जीरो नहीं है, बी में दो जीरो है, दोनों जीरो को ड्रॉप कीजिए, परसेंटेज सिंबल को ड्रॉप कीजिए, यहाँ पे आपके पास बचेगा 5, आपका मतलब है इनटू, यहाँ पे ड्रॉप जीरो दोनों हो गए, 1 बचेगा, दिस इज इक्वल टू 5, यानी कि आप परसेंटेज के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो विद इन फ्यू सेकंड्स, चाहे वो इन तीनों में से किसी भी कैटेगरी का हो, चाहे जीरो प्रेजेंट ए में हो या बी में हो, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ एट मोस्ट 2 जीरो, अगर आप 3 जीरो भी आते हैं 3 को ड्रॉप नहीं करना, यू विल बी एबल टू ड्रॉप ओनली 2 जीरो एंड देयर आफ्टर मल्टीपल दे रिमेनिंग नंबर जो उसके बाद बचते हैं वो आप मल्टीपल कीजिए। आई होप यू गॉट द कंसेप्ट ऑफ द ट्रिक वन, एंड इसके जो इसके रिलेटेड जो आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन आएंगे दैट विल बी अपलोडेड, प्रैक्टिस क्वेश्चन जो होंगे दैट विल बी अपलोडेड ऑन द टेलीग्राम चैनल, स्टे कनेक्टेड, ज्वाइन द टेलीग्राम चैनल इन अप टू 8 PM और 10 PM you will be provided with the PDF which will include the concept of trick 1. So let us move towards the trick 2. Ab trick 2 kya kehti hai, this trick 2 again is the a percent of b, lekin isme concept isse thoda hatke hai, aapko phir se intercept karna hoga lekin concept thoda same hi rahega, count the number of zeros, aapko kya karna hai, aapko count karne hai number of zeros, to for example yahan pe ye concept kis bhi is pe agar aapke paas khali ek zero aata hai, ab इससे पहले हमारे पास कितने जीरो आते थे, इससे पहले हमारे पास 2 जीरो आते थे, लेकिन अब आपके पास खाली 1 जीरो आता है, तो अगर 1 जीरो हमारे पास आता है तो कैसे हम डायरेक्टली परसेंटेज के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें मैं एग्जांपल सीधा जाऊंगा कि क्योंकि ये कंसेप्ट और ये कंसेप्ट ऑलमोस्ट सेम है, आपके पास क्या दिया होगा, आपके पास दिया होगा 5% ऑफ 10, यहां पे अगर आप कंपेयर करोगे ए कितना है, ए इज इक्वल टू 5, बी कितना है, बी देखिए 10 है, देखिए ए में कोई जीरो है ही नहीं लेकिन बी में एक जीरो, आप इस जीरो को डायरेक्टली ड्रॉप कर दीजिए, 5% सिंबल को भी ड्रॉप 5, और इसके बाद आपका मतलब इनटू ड्रॉप किया जीरो, ये 5 बनेगा और ये 1 बनेगा सॉरी, और यहाँ पे 5 into 1 5 बनेगा। लेकिन इस रूल में एक और कंसेप्ट थोड़ा एक्स्ट्रा है, क्योंकि एक्चुअली जो ट्रिक अप्लाई होती है वो होती है आपके पास जब आप ड्रॉप करते हो 2 जीरोस, तब आपको डायरेक्टली इनको मल्टीपल करना होता है, लेकिन जब आप ड्रॉप करते हो जीरोस तब जो रिमेनिंग बचता है उसको आप डायरेक्टली मल्टीपल करते हो, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हमने ड्रॉप कितने जीरो किए, हमने एक ही जीरो किए, तो अब बचा क्या, अब 1 जीरो तो बचता है, मैक्सिमम में 2 जीरो आपको डेफिनेटली ड्रॉप करने होंगे, तब इस जो है ट्रिक फर्स्ट के हिसाब से 2 जीरो आप में एटमोस्ट आप 2 जीरो को ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन अगर आप 2 जीरो से कम ड्रॉप करते हो तो उस क्वेश्चन में क्या होता है, उस क्वेश्चन में ये रूल कहता है कि ब्रिंग द डेसिमल पॉइंट, कैसे डेसिमल पॉइंट को लाना है, अगर आपने एक जीरो हमने ड्रॉप कर दिया, 1 जीरो हमारे पास बचता है, तो ये रिजल्ट क्या कहता है, आप डेसिमल पॉइंट लाओ, क्या लाना है, डेसिमल पॉइंट स्टार्ट होगा फ्रॉम द एक्सट्रीम राइट, जितना भी आपके पास आंसर आया हो, चाहे वो 3 डिजिट का हो, चाहे वो 4 डिजिट का हो, या अगर वो 1 ही डिजिट का भी है, तब भी आप क्या करोगे, आप डेसिमल राइट से लेके उसको शिफ्ट कराओगे एक स्टेप टुवर्ड्स लेफ्ट, राइट से डेसिमल होगा, शिफ्ट होगा टुवर्ड्स लेफ्ट, हमने 1 जीरो ड्रॉप किया है, डेसिमल पॉइंट यहाँ पे प्रेजेंट है, ये जो डेसिमल पॉइंट है बेस्ड ऑन दिस कंसेप्ट, बेस्ड ऑन दिस ट्रिक, ये डेसिमल पॉइंट यहाँ शिफ्ट होगा, यानी कि ये बनेगा 0.5, विच यू कैन इजली राइट एज 0.5. I hope you are getting the concept of trick B. In order to get it more clear, let us go through more examples. Example 2, it says that calculate the 61% of 30. Count the number of 0. Is any 0 in this number? No. Drop this percentage symbol. Keep the number as it is. It is 61. What is the of? It is into how many zeros? Here is 01. We are dropping that. Again, I will remind, we have to drop 2 zeros. And हमने 1 जीरो ड्रॉप किया है, बचा कितना, एक, ये एक आप इसको काट दीजिए, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को मल्टीपल कीजिए, 3 1s are 3 एंड 3 6s are 18, व्हाट इज द आंसर, आंसर इज 183, बट इट इज नॉट कम्प्लीट, क्योंकि हमने एक ही जीरो को ड्रॉप किया है, अब दूसरा जीरो जो हमें ड्रॉप करना था वो तो ड्रॉप हुआ नहीं, वो क्या काम करेगा, दैट विल मूव द डेसिमल, डेसिमल यहाँ पे प्रेजेंट है, ये डेसिमल मूव करेगा टुवर्ड्स द लेफ्ट, एंड हाउ मेनी स्टेप्स, that will be one step, this is 18.3. I hope you get it. If you not, then go through the example 3. This is example 3rd. What we have to calculate? Example 3rd says, calculate the 22% of
30. Again, the same number is here and see it clearly. ध्यान रखिएगा 22 में कोई जीरो है नहीं, हम सीधा लिखते हैं 22. परसेंटेज सिंबल को ड्रॉप कीजिए, आपका मतलब इनटू 30 के जीरो को ड्रॉप कीजिए. आई विल अगेन रिमाइंड, दो जीरो ड्रॉप करने थे, एक ही जीरो ड्रॉप होता है. इसको काट कीजिए, एक अब हमारे पास बचता है. इट विल बी ऑफ पैरामाउंट इंपॉर्टेंस व्हाइल राइटिंग द आंसर. दिस इज 3 2s are 6. लेकिन हमें दो जीरो ड्रॉप करने थे, एक ही जीरो ड्रॉप किया. इट विल ब्रिंग द डेसिमल. डेसिमल कहां से आएगा? डेसिमल राइट, एक्सट्रीम राइट से आएगा. एंड दैट विल गो टुवर्ड्स द लेफ्ट. स्टेप 1, द आंसर विल बी 6.6. आई होप यू गॉट इट. दिस वॉज द कंसेप्ट. एट मोस्ट जब दो जीरो प्रेजेंट होंगे, उसके बाद जब एक ही जीरो प्रेजेंट होगा और कंसेप्ट थोड़ा आपके पास थोड़ा आया होगा कि दिस विल डेल्ट विद द कंसेप्ट और दिस विल बी बेस्ड ऑन द कंसेप्ट व्हेन देयर आर नो जीरोस एट ऑल. फॉर एग्जाम्पल आपको कैलकुलेट करना है, ये आप कैलकुलेट करते हो, काउंट नंबर ऑफ जीरोस. आप देखते हो ए में कितने जीरो है, बी में कितने जीरो है, लेकिन यहाँ पे आप ऑब्जर्व क्या कर रहे हो, देयर इज नो जीरो, कोई भी जीरो नहीं है. तो अब इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, ये तो आपको समझ आए होंगे, उम्मीद करता हूं. अगर नहीं भी समझ आए, इसको फिर से रिवाइज कीजिए और जो इसके भी प्रैक्टिस क्वेश्चन आएंगे, दैट विल बी अगेन अपलोडेड ऑन द टेलीग्राम. बने रहिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए. शाम तक आपके पास टेलीग्राम पे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन आएंगे. आई होप आई विल प्रोवाइड यू एट लीस्ट 50-40 ऑन द 4 कॉन्सेप्ट्स व्हिच विल बी एबल, व्हिच विल मेक यू एबल टू सॉल्व द क्वेश्चंस विद इन फ्यू सेकंड्स. यहां पे हम एग्जांपल थॉट को डिस्कस करने जा रहे हैं. फॉर एग्जांपल वी हैव टू कैलकुलेट 43% ऑफ से 25, 43% ऑफ 25. हियर इट इज, वी गो 43 इज इक्वल टू 43. व्हाट इज बी? बी इज इक्वल टू 25. काउंट कीजिए नंबर ऑफ जीरो. ए में कोई जीरो है? नहीं जीरो है. बी में कोई जीरो? कोई भी जीरो नहीं है. तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे हम? दो जीरो का कंसेप्ट हमने देखा, एक जीरो का कंसेप्ट हमने देखा, लेकिन जब हम बात करते हैं कोई भी जीरो है नहीं, इसके लिए क्या करना है आपको? सिंपली बने रहिए. यहाँ पे क्या बनता है? 43, ठीक है. आपको इंटू परसेंटेज सिंबल ड्रॉप कीजिए और यहाँ पे बचता है क्या? 25. देखिए पूरा देखिएगा, आप सीधा इनको मल्टीपल कीजिए. 5 3 15, 1 कैरी, 5 4 20, एंड दिस विल बी 21. उससे आगे 2, ये तो ये प्लेस हो जाएगी. 2 3 6, 2 4 8. व्हाट विल बी द रिक्वायर्ड आंसर? 5 6 1 7, 8 2 इट इज 10, इट इज 1 0 7 5. लेट्स कंपेयर विद द प्रीवियस टू. हमें एट मोस्ट जो है कितने जीरो, ज्यादा से ज्यादा दो जीरो ड्रॉप करने थे. पहले में दोनों जीरो ड्रॉप किए, डेसिमल आया नहीं. दूसरे में एक जीरो ड्रॉप किया, डेसिमल का कॉन्सेप्ट आ गया. और इसमें कोई भी जीरो हमने ड्रॉप नहीं किया है, तो इसका मतलब इसमें भी डेसिमल आएगा. जिस तरीके से पार्ट सेकंड ट्रिक सेकंड में डेसिमल आया, इसमें भी डेसिमल आएगा. लेकिन वो डेसिमल क्या करेगा? दैट विल बी शिफ्टेड फ्रॉम द एक्सट्रीम राइट टुवर्ड्स द लेफ्ट. यहां से शुरू करके यहां की तरफ आएगा. आपके आंसर में कितने स्टेप्स? दैट विल मूव 2 स्टेप्स. यानी कि इस आंसर, ये जो आपका आंसर ही है आपका, इसमें खाली अब डेसिमल देखना है. डेसिमल कहां पे होगा? क्योंकि हमने कोई भी जीरो ड्रॉप नहीं किया है, तो डेसिमल यहां से शुरू करके यहां पहुंचेगा 2 स्टेप्स. आई होप कि आप लोगों को ये समझ आया होगा. अगर नहीं समझ आया तो चलिए एग्जाम्पल 2 करते हैं. एग्जाम्पल 2 में आपको अंडरस्टैंड क्लियरली होगा ये व्हाट इट सेज. इट सेज हम कंप्लीट करेंगे, कंप्यूट करेंगे 66%. लेट इट बी ऑफ फॉर एग्जाम्पल 21, 66%. इसमें कोई जीरो है? नहीं जीरो है. इसमें कोई जीरो है? नहीं है. तो हम क्या करेंगे? आप पहले आप परसेंटेज सिंबल को ड्रॉप कीजिए, 66 आपका मतलब इनटू और उसके बाद 21. अगर आप यहां पे मल्टीपल कर रहे हो, 1 6 are 6, 1 6 are 6, 2 6 are 12, एंड 2 6 are 12, दिस इज 13. व्हाट इट इज? इट इज 6 6 plus 2 8 sorry it is 8. This is 3 and this is 1. And what will be the next point? Next point will be the decimal. Decimal कहां से आएगा? Extreme right से आएगा. It will be shifted. It will shift it towards the left. Decimal शुरू करेगा extreme right से, यहां से दाई तरफ से करेगा start और जाएगा बाई तरफ. कितने step जाएगा? जितने हमें zero miss किए drop करने, क्योंकि कोई तो zero था ही नहीं. एट मोस्ट हमें 2 जीरो का कंसेप्ट है, तो आपके पास कोई जीरो नहीं था. डेसिमल यहां से शुरू होके यहां पे पहुंचेगा. रिक्वायर्ड आंसर will be, required answer will be 13.86. I hope you people have understood these 3 basic concepts which will be clearly help you to understand that question is based on the concept of percentage within few seconds. Let us move the next towards the trick 4, which will involve actually the concepts of first. It will be involved the concept of second, or it will involve the concept of third, but there are still more points which
here we which will be we able to know, which will help you to deal with the concepts or and with the questions related to that percentage. For example, here comes the breaking point, how we can break. For example, if we have to calculate 30% of 50, इसमें मैंने कोई ऊपर नहीं लिखा है, लेकिन concept will be same. You have to find a percent of B. ठीक है, आपको 13% आप किसका calculate करना है, 50 का. इसमें आप ऐसे break कर सकते हो, 13% sorry, it can be taken as 10% plus 3%, 10% plus 3% breaking मैंने बोला ना, इसको 13% को आप break कीजिए. ऑफ किसकी किसका कैलकुलेट करना है, 50 का कैलकुलेट करना है. इट विल बी सेपरेटली टेकन एज 10% ऑफ 50 प्लस 3% ऑफ 50. देखिए अब यहां में जो मैंने रूल्स किए, इसमें एक जीरो है, इसमें एक जीरो है, आप दोनों जीरो को ड्रॉप कीजिए. यहां पे बचा क्या, 1% सिंबल को ड्रॉप कीजिए एज पर ट्रिक 1, और आपका मतलब इनटू दिस इज 5 और प्लस, इसमें कोई जीरो है नहीं, परसेंटेज सिंबल को ड्रॉप कीजिए, और इसमें एक जीरो है. आप यहां पे इसको मैं मेंशन कर रहा हूं कि इसमें आप एक ही जीरो जो है ड्रॉप करो, इसमें दोनों जीरो आपने ड्रॉप किया है, एक यहाँ का एक यहाँ का, तो इसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं, इसमें सीधा आपका आंसर आएगा 5. आई होप यू आर गेटिंग इट. प्लस उसके बाद क्या आएगा, इसका आंसर आएगा एज पर मल्टीप्लीकेशन 15, लेकिन एज पर ट्रिक टू में आप देखिए, हमने एक जीरो ड्रॉप किया है लेकिन एक जीरो ड्रॉप नहीं किया है. जो जीरो हमने ड्रॉप नहीं किया है वो जीरो किस काम आएगा, वो डेसिमल पॉइंट को लाएगा. इट विल डेसिमल पॉइंट कहां जाएगा, राइट से आएगा, कहां जाएगा टुवर्ड्स लेफ्ट, इट विल बी 1.5. अब इसको सिंपल ऐड करना है, जिनको ऐड करना आता है उनके लिए तो अच्छा है, जिनको ऐड करना नहीं आता मैं थोड़ा सा रिकॉल करूंगा. डेसिमल के लिए जब आपके पास एक नंबर में डेसिमल पॉइंट होगा, दूसरे में भी डेसिमल पॉइंट, दूसरे में डेसिमल पॉइंट मिस है, सपोज 5 में डेसिमल पॉइंट है नहीं, इसको आप ऐसे लिख सकते हो 1.5. इसमें जीरो खुद ही लाइए, एड कीजिए, दिस इज 5 पॉइंट एंड 5 प्लस 1 इज 6, दिस विल बी 6.5. इट इज नॉट नेसेसरी, अगर आपको आता है. ये मैंने उन लोगों के लिए यहां मेंशन किया है जिनको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, लेकिन ये बेसिस किस पे था, इट वाज बेस्ड ऑन द ब्रेकिंग ऑफ परसेंटेज. लेकिन फॉर एग्जांपल अगर आपके पास ऐसे होगा 20% ऑफ 66, इस क्लियर, हमें कैलकुलेट करना है 20% ऑफ 66. यूजुअली ब्रेक कहां पे करते हैं, हम कंसेप्ट लाना चाहते हैं जीरोस का, ताकि आपके पास जो है कैलकुलेशन इजी हो जाए. 30% को हमने लिखा था 10% प्लस 3%, 10 पे मैंने ब्रेक किया. ठीक है, वी कैन राइट जस्ट 9 प्लस 4 13, वो भी हो सकता है. वी कैन राइट जस्ट 8 प्लस 5, वो भी 13 होगा. वी कैन राइट जस्ट 7 प्लस 6, वो भी 13 होगा. लेकिन मैंने 10 क्यों प्रेफर किया, क्योंकि 10 में जीरो है, क्योंकि जो हम ट्रिक पूरा देखते हैं इसी पे डिपेंड होता है. यहाँ पे हम कैलकुलेट करना है 20%, तो हम 20% ऐसी रखेंगे, हम नंबर को भी ब्रेक कर सकते हैं. वायर फाइंड द परसेंटेज, आंसर करेक्ट निकलेगा. यू कैन ब्रेक एज 60 प्लस 6, दैट विल बी 66. आप फिर से देखिए, मैंने फिर से ब्रेक किया, इट इज 60 बिकॉज ऑफ जीरो. आई कैन राइट इट एज 59 प्लस 7, आई कैन राइट इट एज 58 प्लस 8, आई कैन राइट इट एज 57 प्लस 9, लेकिन वो मेरे हेल्प का नहीं है. आई जस्ट गो थ्रू 60 बिकॉज आई नीड जीरो. उसके बाद आप क्या कर सकते हो, दिस इज 20%, दिस इज ऑफ 60 और प्लस, फिर उसके बाद 20% ऑफ 6, 20% उसका भी कैलकुलेट कीजिए. 20% इसका आप डेफिनेटली भी कर सकते हो, यहां 20% सीधा 60 का और 20% सीधा 6 का, ये डिस्ट्रीब्यूट होता है. आपका मतलब एक्चुअली ये इनटू है, इनटू और यहां पे ब्रैकेट में जब ऑपरेशन की बात करेंगे तो एडिशन है, मल्टीप्लीकेशन इज डिस्ट्रीब्यूटिव ओवर एडिशन. ये डिस्ट्रीब्यूट होगा दोनों का अपना अपना. देखिए इसमें एक जीरो, इसमें एक जीरो, आप दोनों जीरो को ड्रॉप कीजिए. यहाँ पे खाली 2 बचेगा, यहाँ पे खाली 6 बचेगा, 2 6 12, कंसेप्ट रिकमान. और यहाँ पे आप एक जीरो को कट कर रहे हो, एक जीरो इसमें है नहीं, इट विल बी अगेन 12, लेकिन एक ही जीरो आपने कट किया, इसमें जीरो है नहीं, एज पर ट्रिक 2 डेसिमल पॉइंट आएगा, दैट विल बी शिफ्टेड और दैट विल मूव टुवर्ड द लेफ्ट. कितना 1, इसके तरीके से होल यहाँ पे 12 है और इसमें एक है, मैं इसमें अलग से ऐड नहीं करूंगा, दिस विल बी 12 प्लस 1 इज इक्वल टू 13, द रिक्वायर्ड आंसर विल बी 13.2. दीज वर द फ्यू ट्रिक्स विच विल हेल्प यू टू फॉर द कैलकुलेशन ऑफ द क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ परसेंटेज एंड दे विल क्लियरली हेल्प यू फॉर द कैलकुलेशन विद इन फ्यू सेकंड्स. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस ट्रिक्स, जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट. The PDF notes of these tricks will also be available on the Telegram channel. Just join the Telegram channel along with the class notice. We will provide you the questions for practice. This is tricky portion. Let us move now towards the another
sit-up, which will include few questions, which will be based on the concept of questions which are asked in the previous exams. Here we go for the first one. Let us suppose we have to calculate question 1. This is 85% of this is equal to 3060. These are the previous. I recall ये जो पिछले exams हुए उन exams में ऐसे questions आते हैं ऐसे questions आ गए हैं. आप पूरा ध्यान दीजिएगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले. मैं यहाँ पे फिर से थोड़ा बेसिक टच कर रहा हूँ. ये जो क्वेश्चंस है ये क्वेश्चंस हमारे सॉल्व होंगे किसको इन्वायरमेंट में. जब हमारे पास क्या आता है, हमारे पास जब आती है इक्वेशन, हमारे पास जब आती है इक्वेशन. देखिए मैं आज थोड़े से क्वेश्चन डिस्कस करूंगा उसके बाद आगे. इक्वेशन जब भी हमारे पास आती, इक्वेशन का क्या मतलब है, इक्वेशन का मतलब है इट इज द स्टेटमेंट ऑफ इक्वालिटी एंड इट हैज थ्री पार्ट्स. मैं वो पूरा डिस्कस नहीं करूंगा. हियर इज LHS, देन देयर इज इक्वलिटी सिंबल एंड देयर इज RHS. ये इक्वेशन के थ्री पार्ट्स होते हैं, LHS, equality sign and RHS. While solving the equation, you have to take care of the few setups. You have to remember a few rules and these rules will be like this. अगर आपके पास ऐसे कुछ है a plus b is equal to c, तो आप इसको ट्रांसपोज करना चाहते हो. फॉर एग्जाम्पल आप चाहते हो कि मैं इस बी को लेफ्ट साइड से लेकर राइट साइड ले जाओ या इस ए को लेफ्ट साइड से लेकर राइट साइड ले जाओ. तो ये जो ए बी जो यहाँ पे या ए जो यहाँ पे है, दीज टू आर एडिट हियर एंड व्हेन यू शिफ्ट एनी वन ऑफ दीज टुवर्ड्स द राइट साइड, फॉर एग्जाम्पल बी, इट विल बी सब्ट्रैक्टेड. जो लेफ्ट साइड में एड होगा वो राइट साइड में जाके सब्ट्रैक्ट होगा. और फॉर एग्जाम्पल नंबर 2 है, जो लेफ्ट साइड में सब्ट्रैक्ट होगा, जो लेफ्ट साइड में सब्ट्रैक्ट होगा जब वो राइट साइड जाएगा इट विल बी एडिड. दिस इज रूल 2. एंड हियर अगेन वी गो फॉर 3. ए इंटू बी सपोज इज इक्वल टू सी. अब फिर से आप ट्रांसपोज करना चाहते हो, फिर से आप लेना चाहते हो, लेफ्ट साइड से उठाना चाहते हो, राइट साइड में इसको ले जाना चाहते हो, चाहे बी को ले जाओ आप या ए को ले जाओ, सिवाय ख्याल रखना है किसका, इनटू का. यहाँ पे हमने प्लस देखा, जब वो लेफ्ट साइड में गया तो वो माइनस बनेगा, जो माइनस था यहाँ पे किया हुआ जब वो राइट साइड में बनेगा तो वो प्लस बनेगा. अब हम बात करते हैं इनटू की, जब वो राइट साइड में जाएगा इट विल बी डिवाइडेड. चाहे आप बी को ए को शिफ्ट कीजिए या ट्रांसपोज कीजिए टुवर्ड्स राइट या बी को कीजिए, इट विल बी ए इज इक्वल टू सी डिवाइडेड बाई बी. और जो फोर्थ वन है ए डिवाइड बाई बी इज इक्वल टू सी, या इसका कंसेप्ट ऐसे भी आता है ए बाई बी इज इक्वल टू सी. आप क्या चाहते हो, आप चाहते हो मैं इसको यहां ले जाऊं ए इज इक्वल टू सी इंटू बी, या यहां पे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन बेसिस से भी वही आता है ए इज इक्वल टू सी इंटू बी. यानी कि चार पॉइंट्स का ध्यान रखना होगा. जब LHS में हम होंगे कोई भी पॉइंट एडिट है राइट हैंड साइड आप ले जाओ सब्ट्रैक्ट हो जाएगा. LHS में है हम कोई भी नंबर सब्ट्रैक्टेड है आप ट्रांसपोज करके राइट हैंड साइड ले जाओगे तो वो एड हो जाएगा. उसके बाद कोई भी नंबर जो है LHS में प्रेजेंट है लेकिन मल्टीप्लीकेशन वहां यूज है यानी कि वो मल्टीपल वहां हो रहा है, जब आप उसको राइट साइड ले जाओगे इट विल बी डिवाइडेड. और अगर डिवाइड है लेफ्ट साइड में तो इट विल बी मल्टीप्लाइड ऑन द राइट साइड. हियर वी गो फॉर द क्वेश्चन 1. दीज क्वेश्चन आर ऑफ परमाउंट इंपॉर्टेंस अगेन बिकॉज दीज टाइप्स ऑफ क्वेश्चन और ऑन द बेस ऑफ सच कॉन्सेप्ट्स यू विल एबल टू फाइंड इन द प्रीवियस एग्जाम्स. हियर वी गो फॉर द फर्स्ट वन एंड दिस विल बी इंक्लूड दिस include the basic concept because here is missing. We have to find the question mark actually. ये क्या है, अगर आप इसको without letting और क्योंकि हमें यहाँ पे objective level पे discuss करना है, we do not have to go for the subject to pose. I will directly go. What is 85%? 85% का मतलब है 85 divided by 100. आपका मतलब है into question mark को ऐसे रखिए, this is equal to 3060 and हमारा क्या काम है, हमें find out करना है question mark. देखिए पूरा ध्यान रखिएगा, जो मैंने रूल्स बोले उन्हीं रूल्स को आप यहाँ पे यूज करोगे, वही रूल्स यहाँ पे आप करोगे. देखिए अगर क्वेश्चन मार्क के हिसाब से देखिए 85 क्या होता है, 85 मल्टीपल होता है. तो इसका मतलब जब हम यहाँ पे जाएंगे राइट हैंड साइड में 85 को ले जाएंगे, मल्टीपल हो रहा है हियर इट विल गो डिवाइड 85 यहां से जाके यहां पहुंचेगा. रिकॉल दिस इज हियर डिस्कस्ड. ये अगर आप यहाँ लिखना भी चाहते हो मैं 3 को यूज करा, लेकिन अगर आप अब 100 का देखेंगे 100 भी यहाँ पे है लेकिन 100 डिवाइडेड में है, जब यहाँ जाएगा ये मल्टीपल हो जाएगा 3 एंड 4. ये मैं पहले एक दो क्वेश्चन लिखूंगा ताकि आप लोग इसको कंपेयर
कर सको। जब आपने ये किया उसके बाद क्या होता है, उसके बाद खाली आपको देखना होता है कि अब हमें कैंसिलेशन करनी है। अब हमें क्या करनी है, कैंसिलेशन करनी है। फॉर एग्जाम्पल 5 1 5, यहाँ पे 3 बचे, ये 35 बनेगा, 5 7 35। ये मैंने उस दिन भी बोला था, ये अगर आप इस पे नहीं जाना चाहते हो, आप इस पे जाना चाहते हो, यहाँ पे क्या बनेगा, 5 6 30। उसके बाद 6 को कैंसिलेशन करना, 5 1 5 एक बचता, 5 2 10। उसके बाद 17 से सीधा कैंसिलेशन कीजिए आप। जब हम 17 से कैंसिलेशन करेंगे, 17 1 17 17 3 51, यहाँ पे 10 बच जाएंगे, ये 102 बनेगा। और 102 को कैलकुलेट करने के लिए 17 6 10 02, आप देखिए वहां पे क्या बचता है, यानी कि आपका क्वेश्चन मार्क लेफ्ट हैंड साइड में सेम एम्प्लॉय आएगा। यहाँ पे 36 है और यहाँ पे 100 है, दिस विल बी इक्वल टू 36 100 और 36 00। आई होप यू गॉट इट, लेट अस गो थ्रू द क्वेश्चन टू। क्वेश्चन टू क्या कहता है, क्वेश्चन टू कहता है क्वेश्चन मार्क डिवाइडेड बाई 100, सॉरी इट इज क्वेश्चन मार्क परसेंटेज परसेंट ऑफ 240 इज इक्वल टू 43.2। अब हम क्या करेंगे, ठीक है, हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है, वी हैव टू फाइंड द क्वेश्चन मार्क एज पर द डेफिनेशन ऑफ द परसेंट। क्वेश्चन मार्क परसेंट मतलब क्वेश्चन मार्क पर 100, है कि नहीं, जो हमने पहले लेक्चर में पढ़ा था, आपका मतलब इन टू 240 इज इक्वल टू 43.2। ध्यान रखिएगा हम क्वेश्चन मार्क को ढूंढ रहे हैं, रूल उसको साइमल्टेनियसली यूज एक साथ यूज कीजिए, जो यहां पे इनटू था शाबाश, जो यहां पे जो सॉरी डिवाइडेड था, जो यहां पे जाएगा वो इनटू में हो जाएगा, ठीक है, और जो यहां पे इनटू था जो वो यहां जाएगा वो डिवाइड में जाएगा। 240 इसके डिवाइड में लिखिए आप, इसके डिवाइड में लिखिए, बात एक ही है, डिवाइड हो रहा है तो डिविजन डिविजन का काम करेगा। यहां पे क्या कर सकते हो आप, जीरो और जीरो को कैंसिल कर सकते हो। उसके बाद अगर आपको बेसिकली बेसिक से समझना है तो इसको क्या करेंगे आप, ये 10 जब भी मल्टीप्लिकेशन में आता है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल जब भी मल्टीप्लिकेशन में आपके पास आता है, 10 आता है, मल्टीपल करना होता है, 100 से करना होता है, 1000 से करना होता है, और जो लेफ्ट हैंड साइड अगर उसमें डेसिमल पॉइंट प्रेजेंट है तो ये क्या काम करता है, इट विल मूव, डेसिमल पॉइंट मूव होगा। डिवाइड में अगर आता है तो डेसिमल पॉइंट मूव होगा टुवर्ड्स लेफ्ट। कमेंट सेक्शन में आया था डिवाइड का समझ नहीं आता है, जब डिवाइड में होता है तो डेसिमल पॉइंट मूव होता है टुवर्ड्स लेफ्ट। डेसिमल जब ऐसे 100 अगर 100 प्रेजेंट है, डिवाइड करना है, डेसिमल पॉइंट मूव होगा टुवर्ड्स लेफ्ट। लेकिन अगर इनटू करना है, यानी कि ये मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको स्टेप से करता हूँ। इट इज 10 डिवाइड में हमारे पास 24 है, 24 जो डिवाइड में हमारे है, इसमें क्या करना है, 10 से मल्टीपल करना है 43। इसमें डेसिमल पॉइंट ऑलरेडी प्रेजेंट है, डेसिमल पॉइंट क्या 10 क्या काम करेगा, ये इस डेसिमल पॉइंट को आप शिफ्ट करेगा। मल्टीप्लिकेशन में डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होगा टुवर्ड्स राइट, लेकिन डिवाइड में डेसिमल पॉइंट शिफ्ट होता है टुवर्ड्स लेफ्ट। ये अलग दो कॉन्सेप्ट है जो डेसिमल को यूज करके, डेसिमल और 1 के बाद 0 वाला कॉन्सेप्ट। यहां पे डेसिमल शॉर्ट में मूव हो जाएगा टुवर्ड्स द राइट, इट विल बी, ये बनेगा 432 डिवाइड बाई 24। एंड हियर आफ्टर अब फिर से काम है कैंसिलेशन का, जैसे कैंसिलेशन का आती है वैसे कर लो। 6 4 are 24, 6 7 are 42, 1 6 2 are 12, एंड इसके बाद फिर से 4 1 are 4, यहाँ पे 3, ये बनेगा 32, 4 8 are 32। इसका मतलब जो आप क्वेश्चन मार्क ढूंढ रहे थे, दैट विल बी इक्वल टू 18। आई होप कि आप लोगों ने ये पहले ट्रिकी पोर्शन को अंडर कर लिया। अब जब इक्वेशन आती है, ये एक्चुअली अलजेब्रा को भी मुझे लाना था, तब मुझे क्वेश्चन मार्क को रिप्लेस करना था बाय एक्स। जो नेक्स्ट हमारा वीडियो होगा उसमें भी आप फर्दर आगे आगे जाते जाएंगे, उसमें हम डिस्कस करेंगे रूल्स, ये थोड़ा इससे हाई लेवल होगा, रूल्स फॉर कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज, उसपे वर्ल्ड प्रॉब्लम, उसपे वर्ल्ड प्रॉब्लम। लेकिन इन दोनों से पहले फ्यू मोर क्वेश्चन प्रीवियस एग्जाम, जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो इससे भी और इम्पोर्टेंट होगा, लेकिन पहले उसमें होगा प्रीवियस ईयर एग्जाम के जो क्वेश्चन होंगे पहले वो डिस्कस होंगे, उसके बाद फ्यू रूल्स में लिखूंगा फॉर कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज, विच टू बी क्लियरली रिलेटेड टू द वर्ल्ड प्रॉब्लम बेस्ड ऑन परसेंटेज। ये भी हमारा इम्पोर्टेंट, क्योंकि वर्ल्ड प्रॉब्लम भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेगी। तो नेक्स्ट वीडियो भी इससे आगे और इम्पोर्टेंट है, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो के बाद जो एक और वीडियो होगा, दैट विल बी क्लियरली बेस्ड ऑन द MCQs, we will discuss MCQs either 10 to 15 and clearly then
In the Telegram channel, you will find out that you will be provided with the MCQs with up to 40 or maybe 50, which will usually you people have to solve so they find the answer. अगर आपको लगता है वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है, क्लास फोर्थ पोस्टर्स के लिए बेनिफिशियल है, तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा. अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाए ताकि नोटिफिकेशन साथ साथ मिले. और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जो इससे भी पैरामाउंट इंपॉर्टेंस का होगा. देखिए मैं एक ही दिन में इस पूरे परसेंटेज को जो परसेंटेज टॉपिक को कंप्लीट कर सकता हूँ, लेकिन इसमें कुछ बेसिक रूल्स आते हैं. फॉर एग्जाम्पल इक्वेशन के हमने रूल्स पढ़े, ट्रिक्स और एंड टिप्स जो हमने डिस्कस की, वो एक ही लेक्चर में सारा आपका अंडरस्टैंड नहीं होगा. पहले कंसेप्ट, उसके बाद ट्रिक्स, फिर आज प्रीवियस ईयर एग्जाम, उसके बाद नेक्स्ट रूल्स एंड वर्ड प्रॉब्लम्स एंड फाइनल एमसीक्यूज. देखेंगे, कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो में ही सारा कंप्लीट. अगर नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट नहीं होता तो इसके बाद और दो वीडियोस आएंगे. आप बस क्या करिए, स्टे कनेक्टेड विद द मैग्नेटिक स्टडी, यू विल प्रोवाइड विद द राइट काइंड ऑफ मटेरियल, ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट विल बी क्लियर, पूरा डिस्कस किया जाएगा, देयर विल बी नथिंग लेफ्ट इन एनी कॉन्सेप्ट, जस्ट स्टे कनेक्टेड. थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो.